तुम्हें यहाँ वापस नहीं आना चाहिए। यहाँ खतरा है। और अगर मैं ये खतरा मोलकर वापस आऊँ तो क्या तुम यहीं मिलोगी? शायद। क्या हुआ? तुम्हारी अंगूठी लोहा परियों को जलाता है। माफ करना। मेलेफिसेंट यही सोचती रही कि जिसके पास कुछ नहीं था उसने कैसे एक झटके में अपनी अंगूठी फेंक दी ताकि उनके हाथ मिल पाए। ये बात उसके दिल को छू गई। इतने दिनों बाद तुम्हें अब याद आई मेरी? मैं तुम्हें कैसे भूल सकता हूँ? तो मेहमान का स्वागत नहीं करोगी?